मसीह प्रभु मुश्किल में हम खड़े हैं प्रभु, हम धन्यवाद देना चाहते हैं यीशु क्योंकि आप हमारे साथ हैं। अपने आंखें बंद करते हुए इन शब्दों के
के द्वारा आप अपने हृदय को प्रभु की ओर भेंट करें। से गॉड यू आर विद मी एंड इन यू आई कैन डू ऑल थिंग्स। दैट यू ऑनर हिज वर्ड इज टू ओबे हिज वर्ड। एज दिस इज अ टाइम ऑफ वर्ड आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू कीप योर notepad and Bible ready as we begin, and I would like to call Pastor Philip Vaz ahead. I'd like to welcome each one of you this evening in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. और इस समय हम सब सबका स्वागत करना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। I just want to thank God for the gift of life to each of us. और मैं इस समय परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहता हूँ जो तोहफा उसने हमारे लिए दिया है। And it's always been a privilege to come and minister God's word. और ये अच्छा अवसर मिला है कि आज हम आके आपके सामने परमेश्वर का वचन सुना सकते हैं। We like to before we begin sharing God's word, we need to pray for those in authority, all the ministers who God has appointed. We need to pray for them because God's word says we need to do that. और वचन सुनाने से पहले आइए हम सब मिलके हमारे अधिकारों के लिए नेताओं के लिए प्रार्थना करेंगे क्योंकि वचन कहता है कि हमें उनके लिए प्रार्थना करनी है। It's very easy to sit on a judgment seat and start judging the full world. और बहुत आसान है हम खुले कुर्सी पर बैठकर उन्हें उनके बारे में बहुत बातें बना सकते हैं। But when you are in a position like that, would you be in a position to take the right decisions? अगर आज उनकी जगह पर आप होते तो क्या आप वही सही निर्णय ले पाते? At this moment, we know it's a very difficult and trying time for every person who is an authority that God has placed, the presidents, the prime ministers of different nations. और इन कठिन हालातों में कठिन समस्या में बहुत मुश्किल है हमारे नेताओं के लिए हर फैसला करने के लिए। The moment they say it's a lockdown, no one wants to be locked down. Everyone wants to be free. और जैसे ये lockdown का हमारे लिए message भेजते हैं, हमें किसी को पसंद नहीं है ये lockdown के बारे में या lockdown सुनने के लिए। And it is for our own good. और ये सब बातें हमारे भलाई के लिए हैं। And we need to pray for those in authority. और आइए हम उनके लिए प्रार्थना करें। Our Father in heaven, we come to you with so much grace this evening in the name of your Son Jesus. पिता परमेश्वर हम आपके सामने आते हैं इस शाम के समय में प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Father, we want to thank you for all those in authority in India, our Prime Minister and the other ministers that you have placed above ours. I pray, my God, that you would protect them, O God, at this moment. हाँ प्रभु हम इनके लिए प्रार्थना करते सारे नेताओं के लिए जो और सारे अधिकारों के लिए जो आपने हमारे लिए प्रभु दिए हैं और आज वो राज्य कर रहे हैं हम प्रार्थना करते हैं उनके लिए कि प्रभु आप उन्हें सुरक्षित रखना। Lord, I also pray for our Chief Minister of Goa, Pramod Sawant, that you would protect him, that you would give him wisdom and understanding in taking all the decisions for our state, O God. और हमारे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत के लिए भी हम प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु मसीह आप उन्हें संभालना और अपनी बुद्धि और ज्ञान देना। Father, we pray for a blessing upon every minister that you have placed above us. और प्रभु हम उन सारे अधिकारियों के लिए प्रार्थना करते हैं कि आप उन्हें आशीष देना जो हमारे लिए प्रभु आपने दिए हैं। I make this prayer in Jesus name. मैं प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से करता हूं। Amen. Amen. So this evening, God is as a church. We are doing a series every month, and this month we're doing it on discipleship. और कलेसिया में हम कुछ lessons के बारे में सीख रहे हैं और इस महीने का विषय है शिष्यों को बनाना. And at this moment, the topic would be on disciples' mark. और disciples trademark. और चिन्ह ये टॉपिक इस शिष्यों के बारे में रहेगा उनके लिए उनके ऊपर जो छापा दिया गया है। How do you know? आप कैसे जानेंगे? That you are a disciple. कि आप परमेश्वर के शिष्य कहलाते हैं। We know that the Coca-Cola company is famous for drinks, cold drinks.
और हम जानते हैं कोको कोला जो फैक्ट्री है वो सबसे फेमस है, क्यों? क्योंकि उसमें खास क्या है हमें पीने के लिए मिलता है? पेप्सी फॉर कोल्ड ड्रिंक्स, पेप्सी जो हम कोल्ड ड्रिंक जैसे पीते हैं। कोलगेट इज फॉर टूथपेस्ट, इट्स अ ट्रेडमार्क, वी नो दैट कोलगेट कंपनी इज फॉर टूथपेस्ट। और कोलगेट जो हम इस्तेमाल करते हैं उस पर भी छापा लगाया गया है, कोलगेट जो हम इस्तेमाल करते हैं। वी नो दैट द एप्पल is for computers and Apple mobiles. Yes, it's got a trademark. Everything has got a trademark. और हम देखते हैं उनके ऊपर भी छापा लगाया गया हुआ है, जैसे कि Apple mobile, Apple laptop, उनके ऊपर भी छापा लगाया गया है. We know that each company has got a particular reason why it exists. और हम जानते हैं हर जो प्रोडक्ट तैयार किया गया है उसके ऊपर छापा लगाया गया है और हमको मालूम है कि ये किस लिए इस्तेमाल किया जाता है. The Toyota company is famous for making cars. Toyota ye sab wo bhi kisme famous hai, car mein, gaadiyon mein. We know that Starbucks is famous for good coffee. Je waise hi Starbucks bhi kis liye famous hai, hum coffee jo peete hain. What are Christians famous for? How do you recognize a Christian? और आज क्रिश्चियन लोग पे कौन सा छापा लगाया गया है, कैसे पहचानेंगे कि ये लोग क्रिश्चियन है? It's very difficult to come to a point when a person sees you and you are called a Christian. How will they recognize that you are a Christian? जब कोई भी आपको देखे कैसे मालूम पड़ता है कि आप क्रिश्चियन हैं? What's the chapa on your life that you are called a Christian? आपके ऊपर कौन सा छापा लगाया गया है जिसके द्वारा आप जान सकते हैं कि आप क्रिश्चियन हैं? It's a good question to ask ourselves. ये अच्छा सवाल है, आप अपने आप से पूछ सकते हैं. Yes, and if you have your Bibles, we can turn our Bibles to Acts chapter 11 verse 26. और प्रेरितों में हम 11 chapter 11 verse 26 में पढ़ेंगे. And it says, And when he found him, he brought him back to Antioch. For an entire year they met with others in the church and instructed large numbers. And it was in Antioch that the disciples were first called Christians. और प्रेरितों में 11 verse 26 में लिखा गया है, जब वह उससे मिला तो उसे अनंत किया लाया और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलीसिया के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे और चेले सबसे पहले अंताकिया ही में मसीहा कहलाए गए। God did not say go and make Christians. परमेश्वर ने नहीं कहा है जाओ और क्रिश्चियन बनाओ। He said go and make disciples. उन्होंने क्या कहा है, जाओ और शिष्य बनाओ। Now it's always a question when we talk about discipleship, everyone has got their own bit to talk about. हर बातों पे अगर देखते हैं सवाल क्या उठाया जा सकता है क्रिश्चियन और शेलो के बारे में। People think that discipleship is you do a follow up and that is discipleship. थोड़े लोगों को लगता है। You make a call and you do a follow up. People think that is discipleship. थोड़े की समझ ऐसी है शिष्य बनाना यानी उनको कॉल करो और उसके बाद उनका फॉलो अप करो, उनके बारे में पूछताछ करो, खत्म हुआ। उली यू कॉल एंड फॉलो देम अप आफ्टर दे हैव कम, यू जस्ट कॉल देम एंड यू फॉलो देम अप एंड यू फील दैट यू हैव मेड अ डिसिपल। क्या हमें लगता है कि हम उन्हें बुलाते हैं और बाद में उनको फॉलो अप करते हैं, उसके बाद कुछ नहीं, खत्म हुआ, इतना ही क्या है शिष्य कहलाना। मेकिंग अ डिसिपल इज स्पेंडिंग टाइम विद देम। लेकिन शिष्य बनाना इसका अर्थ क्या है, उनके साथ समय बिताना, having an interaction with them, उनके साथ मेल मिलाप करना, teaching them, उनके साथ रहना, उनको सिखाना, and it is having a regular walk with them, being in constant contact with them, और उनके साथ रहकर हर बात उनके साथ बातें करना, उनके साथ रहना, उनके हालचाल पूछना, उनके साथ बातें करना। And I feel an example of a good disciple is a mother. और मुझे लगता है सबसे अच्छी शिष्य बनाने वाली कौन है, माई है। We celebrated Mother's Day last Sunday.
गए संडे हमने मातृ दिन का दिन मनाया एंड द रोल ऑफ अ मदर नेवर नेवर फिनिशेस एट द एंड ऑफ द डे और हर माताओं का कार्य मरते दम तक खत्म नहीं होता है and that's why I feel that women are they are naturally good disciples I'm not saying men are not I'm saying but women are natural main aisa nahi kehta hu ki aadmi shishya acche chele nahi bana sakte hain lekin khaas karkar agar hum mataon ko dekhenge unki zimmedari aur unka karya jis tarah se wo karte hain marte dam tak wo apna karya छुड़ाते नहीं है कार्य yes, पूरा करते हैं right from giving them birth to looking after them it is just an as I said last Sunday it is a natural gifting और ये नैसर्गिक तोहफा है जो परमेश्वर ने उनके लिए दिया है जब से बच्चा पैदा होता है उस और उसकी बढ़ोतरी उनकी देखभाल जब वो बड़े होते हैं उनका कार्य खत्म होने तक माँ अपना कार्य पूरी तरह से निभाती है And it's a time for us to look back and see that in our journey as Christians that we call ourselves, have we made a single disciple for Jesus? और अगर हम अपने जिंदगी की ओर देखते हैं और पीछे मुड़कर अगर हम बातों को याद दिलाते हैं क्या हमने ऐसे कोई शिष्य बनाए हैं जो परमेश्वर ने कहा है? The main focus of every Christian should be to person who's an unbeliever who does not believe in Jesus gets to know about Jesus aur pehla karya kya hai shishyon ka jo log masih ko nahi jante hain yeshu masih ke bare mein unko pata nahi hai unko unke bare mein batana aur unko lekar aana so as I said when we go through the journey in the Bible and we see that in Mark chapter 1 verse 17 Mark if you have your Bibles I would request you to please turn your Bibles to Mark chapter 1 verse 17 aur hum vachan ki or jaate hue Mark Markus chapter 1 17 hum Mark chapter 1 17 aur 18 mein padhenge yeshu ne unse kaha mere piche aao main tumko manushya ke machhue banaunga वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए। It sounds pretty weird when Jesus gave them an order. Yes, it was a marching order, and that was it. Jesus said to them, "Follow me, as my disciples, accepting me as your master and teacher, and walking the same path of life that I walk, and I will make you fishers of men." Immediately. They left their nets and followed him, becoming his disciples, believing and trusting in him, and following his example. और यीशु के शिष्य होना इसका अर्थ क्या है? उनके बातों को सुनना, उसके पीछे हो लेना और तुरंत फैसला करना. So to be an actual true disciple, the first step is if a person you will know if a person is your disciple. Whatever you tell that your disciple, they're going to listen to you immediately. They're not going to take time and say, "I'm going to think about it. Let me see about it." The moment you have a disciple, your disciple will immediately listen to you. They will not even question you because they know that what you're speaking is for their own good. और जैसे आप हैं वैसे आपके चेले आपकी बातें सुनेंगे अगर आपके सुनने वाले जानते हैं कि आप कौन हैं वो तुरंत आपकी बातें सुनेंगे और जैसा आप कहते हैं वैसा ही वो तुरंत करेंगे क्योंकि वो जानते हैं जिनको वो बोल रहा है वो कौन है so the immediate step is they decided to follow Jesus so what do we need to do when Jesus calls us it says we need to follow him और जैसे यीशु हमें बुलाता है तो हमें क्या करना है तुरंत उसके पीछे हो लेना है एंड द नेक्स्ट स्टेप इज ही सेज दैट आई एंड इट सेज दैट वी नीड टू फेलोशिप विद वन अनदर यस इट इज अ टाइम टू इट्स आई वुड से इट्स द 3 एफ्स इट इज यू फॉलो जीसस यू फेलोशिप एंड यू फिश और तुरंत उसके पीछे हो उसके पीछे आना इसका अर्थ क्या है हमें उनके साथ रहना है उनके साथ रिश्ता बनाना है उनको हमें सिखाना है and I feel that the responsibility of every Christian is at least to
to transform and invest in one life that God brings in your life. और बहुत जरूरी है जो शिष्य कहलाते हैं उनको क्या करना है, बहुत लोगों को वचन सुनाना है, उनको तैयार करना है, उनको सिखाना है। अगर हमें जमा खर्च करना है तो लोगों में हमें करना है जिनको पता नहीं है सच्चाई के बारे में। When someone sees you, they will desire things that you have. और कोई भी अगर आपको देखे तो आप में जो खूबियां हैं उनकी भी चाहत बढ़ेगी आपके लिए। Yes, when they see you, they would want to follow Jesus. जब भी आपको देखेंगे वो भी यीशु के पीछे हो लेंगे। So you would know that you, if you are a true disciple of Jesus, that you will have people following you because you follow Jesus. अगर आप यीशु के सच्चे चेले हैं तो लोग आपके पीछे हो लेंगे, वो आपके पीछे आएंगे, तभी मालूम पड़ता है कि आप में यीशु मसीह है। You don't move with a tag on your head saying that I am Christian, don't you? We don't move with a tag on our head saying that I'm a Christian. हमें अपने सर पे टैग डाल के नहीं घूमना है कि हाँ मैं क्रिश्चियन हूँ। But when people see your life, they'll say, this person is different from the others. He is not the same. Amen. अगर कोई लोग आपको देखते हैं तो आपके स्वभाव के द्वारा वो कह सकते हैं हाँ ये इंसान बहुत अलग है, इसका स्वभाव बहुत अलग है। गांधी जी said, you know what Gandhi ji said? Gandhi ji, he knew a lot of scripture. He used to read, I believe he used to read the Bible. और आप जानते हैं गांधी, महात्मा गांधी जी के बारे में। And he says, Gandhi ji says, oh, I don't reject your Christ. He says, oh, I don't reject your Christ. I love your Christ, he said. गांधी जी ने कहा, मैं यीशु मसीह को नकारता नहीं हूँ, लेकिन मैं उनके बारे में उनके बारे में। I love your Christ, he says. मैं मसीह को प्यार करता हूँ। It is just that so many of you Christians are unlike your Christ. That's what Gandhi ji says. He says so many of you Christians are unlike your Christ. और बहुत से लोग हैं जो मसीह के जो क्रिश्चियन नहीं हैं। No, जो क्रिस्टी हैं, are unlike your Christ. वो बड़ा उनके मेल उनके साथ उनकी बराबरी होती है। It says, it is just that so many of you Christians are not like Christ. वो कहते हैं कि कितने लोग हैं जो उन मसीह का स्वभाव के जैसे नहीं है, उनका स्वभाव अलग है। If Christians really live according to the teachings of Christ as found in the Bible, all of India would be Christians. अगर जैसे मसीह ने लिखा है और वो सब लोग उनके बारे उनके जैसा जो कहा है करते हैं और उनके पीछे हो लेते हैं तो पूरा भारत क्या बनेगा, क्रिश्चियन बनेगा। This is who said. Gandhi ji said this. ये किसने कहा है? ये पूरे गांधी जी ने कहा है। And we need to take it very seriously that if we call ourselves Christians, does our life make a transforming changes in the lives of people we meet? और इन बातों को हमें बहुत गंभीरता से लेना है। अगर हम अपने आप को क्रिश्चियन कहलाते हैं तो हमारे स्वभाव से, हमारे जीवन से दूसरों की जिंदगी में परिवर्तन होना है, उनके जीवन में बदलाव आना है। When Jesus gave a command, he says, what he says, come follow me. जब यीशु मसीह ने हुक्म दिया, क्या कहा उसने यीशु ने, आओ मेरे पीछे हो ले। And many of us feel that the moment we want to follow Jesus, we have to give up everything. और बहुत लोगों को लगता है अगर मैं यीशु का पीछा करूंगा तो मुझे बहुत चीजों को छोड़ना पड़ेगा। And let me tell you something, it's always been a thought when I was a person who did not believe in Christ, and it was always that if I accept Christ, I have to give up everything, and especially my sinful ways. मैं बताना चाहता हूँ आपको, ये सब की सोच होती है। हमें लगता है अगर मैं यीशु के पीछे हो लूँ तो बहुत चीजें हैं जो मुझे छुड़ानी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं अपने स्वयं अपनी जिंदगी के बारे में बताना चाहता हूँ। It's not going to be an instant change. ये अचानक से ये तुरंत बदलाव नहीं आएगा जब आप अपने यीशु को अपनाते हैं। But God starts beginning to do a work in you, a work of cleansing in you, and I believe that as you submit your life to him 100%, when he takes charge, he does a good work. और मैं विश्वास करता हूँ यीशु को अपनाना इसका अर्थ क्या है, वो एक दिन का काम नहीं है, वो धीरे धीरे कार्य करता है। परमेश्वर हमारे जिंदगी में कार्य करता है यीशु मसीह के द्वारा जब हम यीशु मसीह को अपनाते हैं। Yes, so becoming a disciple is when Jesus, he commanded, he says, come follow me. They never questioned. They immediately decided to follow him.
और यीशु ने जैसे ही हुक्म किया बोला आओ मेरे पीछे हो ले। इन लोगों ने एक भी सवाल यीशु को किया नहीं, जैसा उन्होंने सुना तुरंत वे लोग यीशु के पीछे हो ले। Now one thing for sure is that to follow Jesus there's always a price to be paid. लेकिन एक बात अवश्य है, यीशु के पीछे हो लेना इसका अर्थ क्या है? बहुत चीजें हैं जो हमें करनी है। There are a lot of sacrifices you may need to do. और बहुत सी चीज है जिसका आपको त्याग करना है। And I believe that this is one part of every Christian's life that we need to go through. और मैं विश्वास करता हूँ हर एक क्रिश्चियन का एक कार्य है इस जीवन के भाग में जो हमें करना है। Yes. If you have your Bibles, can you turn it to 2 Corinthians chapter 5, verse 14 and 15? इस समय हम अपने बाइबल की ओर जाते हुए 2 Corinthians chapter 5, 14 और 15 पढ़ेंगे। Like you read it. क्योंकि मसीह का प्रेम हमें विवश कर देता है, इसीलिए कि हम यह समझते हैं कि जब एक सबके लिए मरा तो सब मर गए। Yes. और वह इस निमित्त सबके लिए मरा कि जो जीवित है वे आगे को अपने लिए न जिए परंतु उसके लिए जो उनके लिए मरा और फिर जी उठा। So it is the love of Christ that's in you that compels you to do what you're doing. और प्रभु मसीह का प्रेम है जो आप में भरा है वो आपको विवश में कर देता है। And it is not a struggle, it is just the love of Christ that God puts a love in your heart where you feel that can I care for a person who's an alcoholic, who's a drug addict, you know they are the scum of the society today. We see that nobody wants to touch this area. There are many other areas everyone wants to go into, and no one wants to go and transform and touch the lives of alcoholics and drug addicts. And right from the time that I accepted Christ, God put a love in my heart, a burden in my heart to see alcoholics and drug addicts transformed. और हम देखते हैं ये परमेश्वर का प्रेम है जो आप में डाला गया है, जो आपको काबू में लाता है उन चीज़ों को, उन लोगों को प्रेम करने के लिए, क्योंकि ये प्रेम हम आसानी से नहीं कर सकते हैं। जैसे कि हमारे आजू बाजू हम देखते हैं बहुत से लोग जो शराब में हैं, जो ड्रग्स में हैं, बहुत बुरी बुरी आदतों में पड़े हुए हैं। हम जब तक उनके पास नहीं जा सकते हैं तब तक परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर है। और आज मैं इन सब बातों को कर सकता हूँ क्योंकि परमेश्वर ने मुझ में वो प्रेम डाला है कि मैं इन लोगों तक अपनी जिंदगी को पहुँचा सकता हूँ। So the love of Christ in you makes you Christ-like. परमेश्वर का प्रेम जो आप में डाला गया है वही आपको क्रिश्चियन जिंदगी जीने के लिए सिखाता है। As a Christian, और क्रिश्चियन होने के बाद we need to ensure as a disciple of Jesus, as a Christian, we need to ensure that we have a mission and a vision. और क्रिश्चियन होने के नाते हमें एक याद रखना है, हमारे लिए कार्य है, मकसद है जो हमें आगे लेकर जाना है। And today I know that a mission defines what we do. Your mission will define what you do. So if you have a vision, it's a without vision people perish. And we need to have a vision and we need to have a mission in life. And a mission defines what we do. और अगर आप में दर्शन है, यानी जो चीजें आपको करनी है वो आशाएं आप में उत्पन्न होती है और वही आशाओं को लेकर आप उस कार्य को लेकर आप आगे बढ़ते हैं। अगर आप में कोई दर्शन है, यानी आपको कोई चीजें करनी है इस संसार में, तो वही आपका मिशन आपको क्या करेगा, आगे बढ़ाएगा। A vision is a picture of what will happen if you will fulfill your mission. A vision is a picture of what will happen if you fulfill your vision. दर्शन देखना यानी एक ऐसी एक तस्वीर है, जिस तस्वीर को अगर आप देखते हैं आपको वो क्या करेगी, जो आप में कार्य है उस पिक्चर के द्वारा वो आपको आगे बढ़ाने के लिए रास्ता खुला करती है। A vision is like a dream, but a dream you get it in the night. Yes, you dream and you sleep, but that's not a vision, that's not a dream. A dream will never allow you to sleep. दर्शन, a vision that God places in your heart will never allow you to sleep.
दर्शन यानी एक सपने के तरह है, लेकिन वो सपना नहीं है जो आप रात को देखते हैं और भूल जाते हैं। दर्शन देखना यानी उन स्वयं चीज़ों को देखना जो आपके आपके अंदर डाली जाती है और जिसके लिए आप कुछ करना चाहते हैं। And I believe that God has called each one of us with a vision and a mission in our lives if we are a disciple of Jesus. और अगर आप यीशु के शिष्य हैं तो परमेश्वर, मैं जानता हूं कि अगर आप यीशु के शिष्य हैं तो वही कार्य परमेश्वर ने आपके अंदर डाला है जिसके लिए हमें आगे लेकर जाना है। It is not that you have a vision of, I know everyone has a vision of becoming a rich man. हमें जानता हूं, a rich woman, a lot of money. हम जानते हैं कि सबको क्या करना है, अमीर बनना है, सबकी सबके लिए दर्शन है, सबकी एक सोच है, सब सबका एक सपना है कि वो अमीर बने। I believe that blessings will follow once you make Jesus the Lord of your life. लेकिन मैं विश्वास करता हूँ अगर आप यीशु मसीह का इसके पीछे हो लेते हैं तो अपने जिंदगी में आप आशीष देखेंगे। It is not that you're going to have a rosy time. You're going to go through tough times also, but you're going to be more than a conqueror in Jesus. ये कोई आसान जिंदगी नहीं है जब आप यीशु का पीछा करते हैं। बहुत सी कठिनाइयां, बहुत सी समस्याएं आएंगी जो आपको क्या करेगी, मजबूत बनाएंगी आगे जाने पर। So a mission and a vision gives us direction. और gives us a direction on what we need to do. और सपना और जिंदगी में एक सपना और उस कार्य मकसद जो कार्य आपको करना है वो आपको आगे जाने के लिए क्या करेगी, मार्ग दिखाएंगी। It keeps us focused. If you're not focused, you know what to focus on in life. Once you have a vision and a mission. और जब तक आपके जिंदगी में ऐसे सपने रहते हैं, ऐसे मकसद रहते हैं, ऐसे कार्य रहते हैं तो आपको आपकी नजर उन चीजों से आपको हटाती नहीं है। When I had a vision and I had a vision in my life, I believe that God brings people along your side with the same vision, and it's amazing. You attract people with the same cooperation, like-minded people God brings in your life. और मैं भी अपने बारे में बताना चाहता हूँ, मेरा भी एक लक्ष्य था और जिसमें आज मैं जी रहा हूँ। वैसे ही जब आपके जिंदगी में कोई लक्ष्य होता है पूरा करने का तो परमेश्वर भी आपको उसी तरह के लोग भी आपकी जिंदगी में लाएगा इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए। A vision and a mission enables you to gauge your progress. How you're going ahead? Is there any changes happening? Because if you do not have a vision and you do not have a mission, you will not be able to check what's your progress in life. और परमेश्वर आपको कैसे परखता है, कैसे देखता है, जब आप में एक दर्शन होता है, एक सपना होता है, एक कार्य होता है, एक मकसद होता है जिसके द्वारा आप चल रहे हैं, तभी परमेश्वर की नजर आप पे रहती है, आपको देख रहा है किस तरह से आप अपनी जिंदगी को चला रहे हैं, इस दर्शन को, एक मकसद को, एक सपने को जिसको आप पूरा होते हुए देखना चाहते हैं। If you have a vision and a mission in your life, you will just have no time to just say, you know, you get frustrated. There's not going to be frustration. It's going to reduce frustrations in your life. There'll be no time to be frustrated. You'll be so occupied with your vision and your mission that God will put a desire of enjoying the life you're living. Is because you have a vision and a mission, because you are a disciple of Jesus. Amen. मैं विश्वास करता हूँ अगर आपके जिंदगी में ऐसे सपने हैं या आपकी जिंदगी में ऐसे मकसद हैं जिसके लिए आप आज जी रहे हैं और जो आपका जीने का एक कारण बन गया है, मैं विश्वास करता हूँ कि आपकी जिंदगी आप आराम से जिएंगे, आपको किसी तकलीफ में या किसी सोच में आप दबाव में नहीं जिएंगे, लेकिन आप जिएंगे क्योंकि आपका आपके साथ आपका मकसद है, जीने की एक आशा है जिसको लेकर आप हमेशा उस अपनी जिंदगी को और बढ़ाते हुए आगे बढ़ेंगे। इट प्रिपेयर्स यू फॉर इटर्निटी। योर विजन एंड योर मिशन prepares you for eternity and giving people hope of eternity. और आपके जिंदगी का सपना जो है और जो कार्य आप जिसके लिए आप काम कर रहे हैं वो आपको क्या करेगा, अनंत काल तक आपकी जिंदगी को आगे बढ़ाएगा और आपकी जिंदगी भी बढ़ती जाएगी जिसके लिए आप कार्य कर रहे हैं, आपको अकेलापन ऐसा महसूस भी नहीं होगा। A vision and a mission puts a passion in your heart, and I always say that without vision people perish, and without passion your vision will perish. इसीलिए आपको अपने सपने में आपकी जिंदगी में सपने होने हैं, दर्शन होने हैं, एक मकसद होना है, क्योंकि ये दोनों अगर आपके साथ हैं तो आप में क्या होगा, एक एक
एंड आप उसमें क्या रहेंगे, आप एक आपकी आपकी चाहत बढ़ेंगे, आप उनके लिए जिएंगे, आप और उसमें क्या रहेंगे, बढ़ेंगे जिसके लिए आप जी रहे हैं. एंड देयर इज वन स्क्रिप्चर दैट गॉड इज इंप्रेस्ड इन माय हार्ट बाय जॉन चैप्टर 13 वर्स 34 एंड 35. इट सेज आई एम गिविंग यू अ न्यू कमांड, अ कमांडिंग ऑर्डर. हु इज गिवन अस? A commander in chief, Jesus. It says, John? I'm giving you a commanding. John chapter 13, verse 34 and 35. It says, I'm giving you a new command that you love one another just as I have loved you. So you too are to love one another. By this, everyone will know that you are my disciple if you have love and unselfish concern for one another. Yes. और यूहन्ना में 13 में हम पढ़ेंगे 34 और 35 में पढ़ेंगे, मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसे मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो. यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो. To love a person who's perfect, it's easy to love a person who's perfect, isn't it? बहुत आसान है उन लोगों को प्रेम करना जो बहुत क्या है, सरल स्वभाव के हैं. Yes, but to love imperfect people is a challenge, and that only God can put it in your heart if you're a true disciple of Jesus. हमें उनके लिए प्रेम करना आसान है जो हमारे दिल में हमारे लिए अच्छे हैं, लेकिन हमारे लिए जो अच्छे नहीं है उनको प्रेम करना बहुत कठिन है. And love is a commitment towards imperfect people to seek the highest good of them. True love. और सच्चा प्रेम वो है जो हमारे लिए आसान नहीं है, लेकिन फिर भी हम उनको प्यार कर रहे हैं. तो यहाँ पे क्या दिखाता है, एक हमारा दोनों रिश्ता क्या होता है, एक कमिटमेंट होता है जिसके द्वारा वो कार्य में रहता है. And I believe that it's your challenge today is to love someone imperfect and working on them and making them a disciple of Jesus. And I believe as you do that, as you work on people, yes, children are not just born good children. You have to work on them. There's a lot of work on everyone. This is a work on each of our lives. And I believe to be patient and working on people's life is a journey that we need to take people on with us in our journey, in our life. And we invest in the lives of people. That is a blessing. और आपके लिए चुनौती है उनके लिए आपको प्रेम करना है जो आपके लिए बहुत कठिन है. और जब हम ऐसी चीज़ों को अपनाते हैं और ऐसी चीज़ों पे अपने प्रेम दिखाते हैं, दर्शाते हैं, तो क्या होता है, वहीं पे हम क्या करते हैं, लोगों को देख सकते हैं, उनकी ज़िंदगी में हम बदलाव दे सकते हैं, परिवर्तन ला सकते हैं. क्योंकि अगर ये प्यार हम उनमें जमा करते हैं, उनमें ये खर्च करते हैं, तो वही बातें क्या करेगी, उनको बहुत पेशेंटली जो हमें धीरज से कार्य में लाने के लिए सहायता करती है. You can earn a lot of money, people say, right? But you cannot take your money with you when you die. लोग कहते हैं कि हाँ, आप बहुत बहुत धन कमा सकते हैं, लेकिन आप धन को लेकर अपने साथ नहीं लेकर जा सकते हैं. But we can take something with us, and those are the souls that are saved. We can take them to Jesus. लेकिन एक चीज है जो हम हमारे साथ लेकर जा सकते हैं, वे वो लोग हैं जो इस संसार में खोए हुए हैं, और प्रभु यीशु मसीह का प्यार उनको देकर हम उनके साथ, वो हमारे साथ परमेश्वर के साथ आ सकते हैं. The greatest investment is not in shares. Yes, is not in shares, not in real estate. People feel the greatest investment is in real estate, in shares, yeah, in fixed deposits. But I believe the greatest investment is in lives. और लोग कहते हैं, और जैसे कि हम जानते हैं, सबसे अगर हमें जमा खर्च करना है तो शेयर्स में या रियल एस्टेट में या कोई चीज़ों में जो फिक्स डिपॉजिट में, जहां हमारी जमा खर्च बढ़ती है. लेकिन मैं विश्वास करता हूं अगर हमें खर्च करना है, खर्चा करना है, तो लोगों के ऊपर करो, लोगों की जिंदगी में करो जो उनको जीने के लिए कारण बनेगी. Amen. Amen. So at least when you're dead at the graveyard or the cremation ground, people will weep for you, and they will say, this man, this woman has invested in my life and I have great regard, and that person is your disciple.
और जब अंत में अगर आपकी जिंदगी इस संसार में खत्म हो जाती है, जिसके जिंदगी में आपने खर्चा किया है, जिसको आपने प्रेम दिखाया है, वो इंसान हमेशा आपको कब्र में भी अगर आता है, अंतिम संस्कार करने के लिए आता है, वो भी आपको याद करेगा कि इस इंसान ने मेरी ज़िंदगी को बदला, इस इंसान ने मेरी ज़िंदगी के बारे में मुझे सिखाया। वो आपको याद कर सकते हैं, वही सबसे अच्छा बड़ा तोहफा आप दे सकते हैं। Yes, so before we all leave this earth, we are all on a transit. Before we leave this earth, let us make a challenge to each of our lives and say, you know what? Let me disciple one person, at least one, and let it become let the disciple. I know it's difficult. But let it be even with your own children. It's so difficult with this generation today. They don't want to listen to you. But I believe it is a challenge. We begin. Let's begin this process today. Even this message is not for you. This message is for me first. और जैसे मैं बात कर रहा हूँ, हाँ, ये बड़ी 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 चुनौती है हमारे लिए, सबके लिए, कि अगर आज हम जमा खर्च कर रहे हैं, खास करके बच्चों के ऊपर, आज की पीढ़ियों को देखकर जिस तरह से पीढ़ी बढ़ रही है, बच्चों को भी नियंत्रण में लाना बहुत कठिन हो रहा है, लेकिन हमें वो करना है, क्योंकि अगर आज हम अच्छी अच्छी चीज़ें को कर रहे हैं जो हमारे लिए मुश्किल है, वो हमारे लिए क्या बनेगी, एक अच्छी चीज़ बन सकती है। आप ये मैसेज मैं आपको भी नहीं, ये मैसेज मेरे लिए भी, मैं खुद के लिए भी प्रचार कर रहा हूँ। And I believe that this lockdown has done me good. और मैं विश्वास करता हूँ इस lockdown ने मुझे बहुत भलाई की चीजें मेरे जिंदगी में की हैं। I want to thank our Prime Minister Narendra Modi for this lockdown, truly, because this lockdown has brought a big change in my attitude towards my family, towards my life, and I've started enjoying just being at home. और सचमुच मैं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि परमेश्वर को भी, जिसके द्वारा इसने कार्य किया है, कि ऐसे बातें ने आज मुझे बहुत सीख मिली है, खुद मेरी ज़िंदगी में, मेरे परिवारों में, जिन तरह से मैं अपनी ज़िंदगी चलाता था, आज लॉकडाउन की वजह से मैं अपने आप को समय देना दे रहा हूँ। एंड God has given us the marching order. He's given us the command. Yeah, that is one command, is to love. And the other command is in Matthew 28 verse 18 to 20. It says, Go ye all into the world and preach the good news to all creation. Yes, whoever believes and is baptized shall be saved. Amen. And whoever does not believe shall be condemned. और हम देखते हैं पहला हुक्म क्या दिया है, परमेश्वर ने एक दूसरे से प्रेम रखो, और दूसरा उन्होंने हुक्म दिया है हमारे लिए कि जाओ, Go and make disciples of all nations. जाओ पूरे संसार में जाओ और सारे लोगों को सुसमाचार सुना के उन्हें शिष्य बनाओ। Amen. Amen. Make disciples and teach them to obey all that I have commanded. और उन्हें सिखाओ जो बातें मैंने आपसे कही है और जो बातें मैंने आपको सिखाई है, वो बातें उनको सिखाओ। So even as we And this message, let it be a passion in your heart that God gives you a vision and a passion in your heart that you need to teach people the new way of life, the way of holiness. And I believe that accepting Jesus is not accepting another religion. Accepting Jesus is accepting holiness, that you have decided that you want to follow Jesus. और जैसे मैं अपना प्रचार खत्म कर रहा हूँ, मैं आपको बोलना चाहता हूँ, हाँ, ये जिंदगी जो प्रभु ने दिए हैं और यीशु को हम जब अपनाते हैं, वो एक क्या है, पवित्रता है। हमें पवित्रता से जीना है, क्योंकि यीशु को अपनाना यानी हम अलग दूसरा कोई धर्म नहीं अपना रहे हैं, हम पवित्रता अपना रहे हैं। When you accept Jesus, you don't change your name. As I always mention, you don't change your name from Gita to Rita. Your name stays the same, but your life changes, and that life people would desire. और यीशु को अपनाना इसका अर्थ है कि आप अपने नाम को भी नहीं बदलना है, जैसा मैं बार बार कहता हूँ, आपको गीता से रीता नहीं बनना है, आपको अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाना है, जो रोज़ काम करता है, जो रोज़ हमारी ज़िंदगी को सुधारती है, उस ज़िंदगी को हमें बदलाव लेकर आना है। एंड इफ़ वी ऑल अंडरस्टैंड दैट होलीनेस इज द मैंडेट, इज एक्सेप्टिंग होलीनेस इज एक्सेप्टिंग जीसस हु इज द होली वन ऑफ गॉड। और सबसे ज़्यादा चीज़ जो हमें हमारी ज़िंदगी में रहनी है, वो है पवित्रता। Yes, and I want to just thank God for each of your lives. और इस समय मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ हर एक की ज़िंदगी के लिए। And if you have never made a decision to follow Jesus, today is your day.
अगर आपने अपनी जिंदगी में कभी फैसला नहीं किया है तो आज का दिन आपके लिए है, आप निश्चय कर सकते हैं यीशु को अपनाने के लिए। I want you to close your eyes and say this prayer after me. इस समय मैं चाहता हूँ कि आप अपनी आंखें बंद करें और मेरे पीछे ये प्रार्थना दोहराए। I want you to say, our Father in heaven, हे परमेश्वर पिता, I come before you in the name of your son Jesus. मैं आपके सामने आता हूँ प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Jesus, forgive me for I'm a sinner. यीशु, मुझे क्षमा कर, मैं एक पापी इंसान हूँ। Wash me and cleanse me with your precious blood. आपके पवित्र लहू से मुझे धो दे। Lord Jesus, प्रभु यीशु, I forgive every person who has hurt me and said bad things to me. इस समय मैं उन लोगों को क्षमा करती हूँ जिसने मेरे बारे में बुरा कहा, जिन्होंने मुझे दुखाया, मैं उन्हें क्षमा करती हूँ। Lord Jesus, please forgive me. प्रभु यीशु, आप मुझे क्षमा करो। Come into my heart and be the Lord of my life. आओ मेरी जिंदगी में और बन जा मेरी जिंदगी का राजा। Thank you, Jesus, for the gift of life you've given me. प्रभु यीशु, शुक्रिया, आपने मुझे एक जिंदगी का तोहफा दिया है। Lord Jesus, I thank you for the gift of your Holy Spirit. मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ यीशु, जो पवित्र आत्मा आपने मुझे तोहफे में दी है। I welcome you, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. I give you charge and control of my thoughts, my words, my deeds. और इस समय पवित्र आत्मा, आओ मेरे दिल में, मैं आपको मेरी जिंदगी, मेरा मन, मेरा प्राण आपके हवाले करता हूँ, आप काबू लेना। Come, Holy Spirit. पवित्र आत्मा, आओ मेरे दिल में। Take charge and control of my body, my soul and my spirit. मेरे शरीर पे, मेरे प्राण पे, मेरे मन पे तू काबू लेना। Thank you, Jesus. शुक्रिया प्रभु यीशु। For coming into my life. मेरे जिंदगी में आने के लिए। Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु। For the gift of your Holy Spirit. पवित्र आत्मा का तोहफा देने के लिए। Help me to live this life holy and pleasing to you. मुझे मदद कर कि मैं पवित्रता का जिंदगी जी सकूं। I make this prayer in Jesus' name. ये प्रार्थना मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से करता हूँ। Amen. Amen. God bless you. God bless you. Looking forward to seeing you next Sunday. God bless you. और हम मिलेंगे आपको अगले इतवार को। गुड बाय। थैंक यू पास्टर फिलिप, दैट वाज रियली एनकरेजिंग वर्ड। हे गाइस, इफ यू हैव प्रेड दैट प्रेयर फॉर वेरी फर्स्ट टाइम एंड यू हैव विजिटेड अस फॉर वेरी फर्स्ट टाइम, आई वुड लाइक यू टू कॉल अस ऑन द फॉलोइंग नंबर बिलो। एंड आल्सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट अदर्स हु आर वाचिंग अस ऑनलाइन, इफ यू हैव एनी प्रेयर रिक्वेस्ट, प्लीज कॉल अस ऑन द फॉलोइंग नंबर्स। एंड प्लीज डू शेयर टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली टू सी एंड बी ब्लेस्ड विद दिस सर्विस। Thank you so much. Have a good Sunday.